ओ वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीमामृता। भूर्भुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ सहनो भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं कर्वावहे तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहे। ॐ अस्तु मा सद्गमये तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्वा अमृतांगमय। ओम शांति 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 ओम। पूरा श्वास को खाली करते हुए ऐसे श्वास को भरते हुए पूरा श्वास को ऐसे भरते हुए फिर श्वास को खाली करते हुए ऐसे। कल तक अपन हनुमान चालीसा का प्राकृतिक चिकित्सा के रूप में 3 बार जाप करना सीखा था कि हम प्राकृतिक चिकित्सा शरीर की करते हुए हम कफ रोगों से मुक्ति कैसे पाए। हमारे शरीर में आयुर्वेदिक हिसाब से वात पित्त कफ की जब बात होती है तो कफ दोष छोटा है, सबसे छोटा, सबसे
छोटा दोष है, उससे बड़ा पित्त दोष है, और सबसे बड़ा वात दोष है। तो अपन तो सिर्फ अभी छोटे से छोटे काम को लेकर के चल रहे हैं। कप दोष, कप दोष का विकारों से हमें कैसे मुक्ति मिले, कफ का कारण का निवारण कैसे हो। तो कप दोष के लिए अपन ने कल तक अपन 3 हनुमान 40 का जाप किया था, अपने को पहुंचना 7 तक। क्योंकि परम पूज्य परम श्रद्धेय महाराज तुलसीदास जी ने इसमें साफ साफ लिखा है, 7 बार पाठ कर कोई, छूटे बंदी महासुख होई। जाप करने मात्र से ही इतना फायदा होता है। तो अपन ने इसको, जाप को प्राकृतिक चिकित्सा के साथ जोड़ा है, क्योंकि हनुमान 40 के जो शब्द है वो मात्र शब्द, वो एक तरह का बोलने का कविता टाइप नहीं है। ये हर शब्द महाशक्ति है, अपने आप में बहुत बड़ा मंत्र के रूप में है। ये मान, एक एक शब्द महामंत्र है, साइंटिफिक है। यदि इसको अपन नेचुरोपैथिक तरीके से जाप करें, इनकी क्रियाओं को हनुमान 40 को जोड़े, तो अपने को बहुत लाभ होता है। तो अपना कल 3 कैसे कैसे हुआ था, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, आप सबको ज्ञात होगा। अपन फर्स्ट, सेकंड, लेफ्ट को क्या करना, बंद करना। राइट से फर्स्ट में हनुमान मुखासन के साथ में एक हनुमान 40 का जाप करने तक अपने को हमारे पास में 2 मुख्य चीजों का ध्यान रखना है। जिस क्रिया को हम करें उसको राइट मेथड, काम को करे तो विधिवत करे, एकदम सही तरीके से करे, बाई मेथड करे। दूसरा, रिक्वायरमेंट डोज पे, रिक्वायरमेंट डोज कितना है, एक हनुमान 40 को जाप करने में, पूरी चौपाई इसका जाप करने में जितना टाइम लगता है ना, वो एक डोज है। समझ गया। तो एक डोज हो गया। दूसरा, राइट से हनुमान मुखासन लगा के रखना है इसमें, लेफ्ट को बंद करके राइट से लो ब्रीथ इनहेल, श्वास को अंदर भरना है। फिर क्या किया, राइट से अंदर,
लेफ्ट से हनुमान चाले श्री हनुमंते नमः। राइट से पूरा लॉन्ग ब्रीथ, जितना आप लंबा श्वास भरोगे उतना ही ज्यादा फायदा होगा। जितना हमारा श्वास लगा लंबा होगा, लंबा दीर्घ होगा, लॉन्ग ब्रीथ, लंबा श्वास, दीर्घ श्वसन क्रिया ही दीर्घ श्वास का महामूल मंत्र है। ऐसे राइट को बंद करके जो श्वास अपने राइट से भरा था, फिर राइट को अपने बंद कर लिया। लेफ्ट से मुंह से नहीं छोड़ा, मुंह बंद, ऐसे हनुमान मुखासन लगा रहेगा। और लेफ्ट से हनुमान चालीसा को गुनगुनाते हुए श्वास को खाली कर दिया। ये सेकंड। थर्ड क्या बताया मैंने? ये दो करने के बाद में अपन पूरे जो हमारे श्वसन तंत्र के संबंधित बाधा जहां उत्पन्न होती है, बाधा उत्पन्न का मतलब ऐसे पॉइंट्स जहां पे हमारी प्रॉपर प्राण पावर, प्राण एनर्जी को सर्कुलेट होने में रुकावट आती है, उन पॉइंट्स को स्टूमुलेट करते हैं। स्टूमुलेट करने का मतलब उन पॉइंट्स को अपन प्रेस करते हैं, एक प्रेशर करते हैं, तो वह रुकी हुई एनर्जी रीस्टार्ट हो जाएगी और आगे चलने बढ़ने लगेगी। जैसे किसी भी पॉइंट पे हमने श्वास भर रहे हैं, लेकिन श्वास वहां तक जाकर के अटक जाता है, रुक जाता है, प्राण शक्ति वहां रुक जाती है। तो जिस पॉइंट में प्राण शक्ति रुकती है, उस पॉइंट पे अपन एक्यूप्रेशर करते हैं ना, तो उस पॉइंट पे थोड़ा पेन होता है। पेन होने का मतलब ये है कि वहां पे प्राण शक्ति रुकी हुई है। हमारी बॉडी का जो वाइटल पावर है ना, जो मेन पावर है ना प्राणों का, वो रुकी हुई है। उसको अपन स्टूमुलेट करते ही वो आगे बढ़ जाती है। तो तीसरा क्या हुआ? इस एरिए पे जो हमारा साइनस का साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है, साइनस के एरिया में साइनोसाइटिस की जो प्रॉब्लम होती है ना, उसका मतलब ये होता है कि इंटरनल ब्लॉकेज के साथ इन्फेक्शन एंड इन्फ्लामेशन के कारण कोल्ड कफ कफ बढ़ जाता है। फिर उसके बाद यदि अपन किसी भी प्रकार की, जैसे अपन ने एलोपैथिक दवाई खाई, तो वो एलोपैथिक दवाई कफ को क्योर नहीं करेगी, वो कफ, बने हुए कफ को ड्राई कर देगी। अपना कफ बढ़ गया तो उस कफ को वह दवाई, आपका कफ क्यों बन रहा है उस मेडिसिन को मतलब नहीं है, उसको कफ दिख रहा है, वो उसको ड्राई कर देगी। और ड्राई होने से जहां कफ है, यहां है, यहां है, चाहे कहीं भी जो सर्कुलेट, कफ क्या है? हमारे ब्लड के साथ हमारे श्वसन तंत्र के जो नस नाड़ियां हैं उसमें कफ तो बढ़ेगा तो चलेगा ना, तो फैलेगा ना, वो जहां भी फैला हुआ है वहां भी वही वो सूख जाएगा, ड्राई हो जाएगा।
तो ड्राई होने से क्या होगा, वो चिपक जाएगा। अब उस चिपके हुए कफ को अपने को बाहर निकालना है। नेचुरोपैथी क्या कहती है, निष्कासन, रुकावट ही रोग है। रुकावट क्या है, शरीर में किसी भी एरिया में विजातीय तत्व की रुकावट रोग है, और उसका निष्कासन, विजातीय तत्व उत्पन्न हो जाता है शरीर में, उसके कई कारण हैं, लेकिन वह रुकना नहीं चाहिए, वह निकल जाना चाहिए। हमारा शरीर हमारा सबसे बड़ा डॉक्टर है। हमारा शरीर हमारा सबसे बड़ा डॉक्टर है। और हमारा मिशन क्या है, हम क्या करने जा रहे हैं, हम हमारे शरीर का सपोर्ट करें। हमारे खुद के डॉक्टर को, हमारा खुद का डॉक्टर कौन है, हमारा शरीर है। और हम शरीर को रोक के नहीं, ये सेल्फ हीलिंग पावर रखता है हमारी बॉडी। हमारे शरीर के पास, हमारी बॉडी के पास सेल्फ हीलिंग पावर है कंप्लीट। लेकिन इसके साथ दो गड़बड़ हो जाती है। बाई नेचर हम हमारे स्वाद के रूप में, या हमारी आदतों के कारण, या किसी भी प्रभाव के कारण, हम खान पान रहन सहन, हमारी दिनचर्या, भूल के कारण, नासमझी के कारण, कोई भी कारण हो सकता है, हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, विचलित हो जाते हैं। तो हमारा स्वास्थ्य का जो संतुलन है वो बिगड़ जाता है, बाधित हो जाता है। तो तुरंत हमारा शरीर उसको बैलेंस करने के लिए प्रयास करता है। जब हमारा शरीर उसको बैलेंस करने की ट्राई करता है, कोशिश करता है, उस समय हमारा काम होता है हमारे डॉक्टर को, हमारी बॉडी हमारा डॉक्टर, हमारे डॉक्टर को हम हेल्प करें। इसकी मदद तो नहीं करते और हम इसके विरोध में खड़े हो जाते हैं, तो फिर ये थक जाता है, रुक जाता है, प्रयास करता रहता है, डट जाता है। मैं आपको छोटी से छोटी बात बताता हूं, देखो, हमारा प्रयास है कि आपको आपको स्वस्थ, अपने आप को स्वस्थ रहने जितना हमें ज्यादा ज्ञान की जरूरत नहीं है। जरूरत है तो ले, लेकिन कम से कम इतना तो होना बहुत जरूरी है कि वे मेरे को तो, अपने आप को तो स्वस्थ रखो। आप खुद को संभाल लोगे ना, तो बहुत कुछ संभालोगे। हर व्यक्ति दुनिया को संभालने की बात करता है कि मैं इस दुनिया को छोटा, मैं तो इस देश को, इस दुनिया को संभाल सकता हूं। अपने को संभालो। तो अपने को संभालने के बारे में अपन बात करते हैं। और दोस्तों, मैं मेरे को स्वास्थ्य के संबंधित मैंने इसमें बहुत ट्राई किया है, बहुत प्रैक्टिस किया है। वो प्रैक्टिस से, अनुभव से, एक्सपीरियंस किया है। मैंने एक्सपीरियंस से जो पाया वो मैं आपको बांट रहा हूं, कि हम कैसे, हमें कैसे पता लगे कि हमारा शरीर गड़बड़ कर रहा है, हमारा शरीर में कोई तकलीफ हो रही है, हमें पता कैसे लगे। मैंने क्या कहा, सबसे छोटा दोष कप दोष। हमारे शरीर में सबसे छोटा दोष कप दोष है। 100 का मात्र 100 जो होते हैं ना, 100 अंक मान करके चलते हैं ना, उससे आप 15% से लेके 25%, 15% ही मानो, इतना छोटा कफ दोष है। 15 से 25 के बैलेंस में मध्य में 25% से ज्यादा नहीं, तो 75% तो बच गया हाल। बहुत कुछ बच गया ना 75%। तो यदि 25% मान ले कि कब दोस्त हमारे शरीर को डिस्टर्ब कर सकता है, गड़बड़ कर सकता है, मैं तो 15 मान रहे, 15
से लेके 25 ही, 25 से ज्यादा है तो भी 75। तो छोटी सी छोटी तकलीफ हमें सबसे पहले साधारण से साधारण तकलीफ होती है, तो आप सबको पता है क्या होता है। नॉर्मल शरीर में वीकनेस आती है, आती है। मैं छोटी सी छोटी तकलीफ को बता रहा हूं। हमारा डॉक्टर कौन है? हमारा डॉक्टर हमारी बॉडी। हमारा डॉक्टर क्या कर रहा है? छोटी सी छोटी वीकनेस आती है, क्या होगा? वीकनेस आएगी, शरीर थोड़ा गर्म होने लगेगा। ऐसे टेम्परेचर को चेक करेंगे तो गर्म होने लगेगा, लगेगा। गर्म होकर के क्या होगा? नाक से पानी आने लगेगा, थोड़ा कफ बढ़ेगा, थोड़ा खांसी टाइप का आने लगेगा, कफ, कोल्ड कफ, है ना। आंख से थोड़ा पानी आने लगेगा, है ना। यहां हाथ लगाएंगे तो ये गर्म हो जाएगा, हेड गर्म हो जाएगा, हाथ गर्म हो, अरे बॉडी गर्म हो गई, ये गर्म हो गया। स्टेप बाय स्टेप करो। ये गर्म होते होते इतना गर्म हो जाता है, 100 प्लस टेम्परेचर, 100 प्लस 1 2 3 4 5 6 बॉबलो। जब 4 पे जाता है, 104, तो शरीर ऐसे कप कपाने लग जाता है, ऐसे ऐसे पूरा शरीर से। ये क्या हो गया? तो तुरंत अपन कोई दवाई देते हैं, किसी भी प्रकार कोई भी औषधि का सहारा लेते हैं। लेकिन ये बेबोरा औषधि का सहारा सेकेंडरी है। औषधि का सहारा, हमने जो भी ट्रीटमेंट हेल्प लिया, हमने भूल कहाँ कर दी, हमने चूक कहाँ कर दी, हमने इसकी मदद कहाँ नहीं की। हमें क्या करना चाहिए? हमारे शरीर ने सबसे पहले क्या किया? हल्की सी वीकनेस है, आते आते थोड़ा गर्म होने लगा, गर्म होते होते गर्म टेम्परेचर, पूरा बॉडी गर्म हो गया। नाक से पानी, आंख से पानी, मुंह से का, कई बार लूज मोशन हो जाता है, होता है ना। इसका मतलब क्या हो रहा है पता आपको? हमारे शरीर ने, हमारे बॉडी ने जो वायरस, जो विजातीय तत्व है, बैड एलिमेंट्स, जो हमारी बॉडी में इंटर कर गए, उनको बाहर निकालने का प्रयास किया। जब बाहर निकालने का प्रयास कैसे किया? सर्वप्रथम अनवांटेड बैड एलिमेंट्स जो शरीर के अंदर आ गए, विजातीय तत्व आ गए, आते शरीर अपने काम में लग गया। किसमें? उनको निकालने में। तो शरीर एक तो अपने साधारण काम कर रहा है, अपना रूटीन का काम कर रहा है, व्यस्त है, खुश है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो कमजोर हो गया। कमजोर कैसे हुआ? एक्स्ट्रा काम करना पड़ा उसको, बाहर निकाले। तो बाहर निकालने की कोशिश की तो शरीर में अपन एकदम नॉर्मल रहते, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करते हैं तो क्या होता है? बॉडी गर्म होने लगती है ना, प्रेशर पड़ता है तो हम गर्म होने लगते हैं ना। मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करूं, आप समझो अपने आप को कैसे ठीक कर सकते हो। शरीर का इंडिकेटर क्या है? बॉडी कब इंडिकेट करती है आपको आप बीमार होंगे? बहुत पहले बता चुकी होती है, लेकिन हम इसको इग्नोर करते हैं। बॉडी के इंडिकेटर को, बॉडी के इंडिकेशन को हम नहीं सुनते, और एकदम एक्यूट से एक्यूट, साधारण से साधारण तकलीफ को हम क्रोनिक में लेके चले जाते हैं, घसीट करके। हमारे और शरीर के बीच में, हमारी अज्ञानता और बॉडी के बीच में लड़ाई होती रहती है। ये शरीर ऐसे थकने वाली, ये ऐसे रुकने वाला, थकने वाला, डटने वाला, कमजोर होने वाला इंस्ट्रूमेंट नहीं है। ये प्रभु का अद्भुत है ये। इसमें वह शक्ति है, संपूर्ण ब्रह्मांड का एक
सूक्ष्म रूप में स्वरूप है, जो संपूर्ण शक्तियां हमारे शरीर में विद्यमान है। उसको जागृत करने की जरूरत बता रहा हूं मैं आप। तो क्या हुआ, शरीर क्या करने लगा, बाहर निकालने की कोशिश करे तो गर्म होने लग गया। कैसे, कहां से निकाल रहा है, किधर से निकालेगा? हमारे जो शरीर के अंदर जाने के और बाहर निकालने के गेट्स तो है ना, द्वार तो है ना। भूख द्वार नहीं है क्या? कब फटने लगा, भूख से कब निकलने लगी, उल्टी होने लगी, ऐसा जी घबराने लगा, शरीर गर्म, वॉमिट होने लगी, उल्टी होने लगी, नाक से पानी के रूप में निकालने लगा। बाहर निकाल रहा है ना, आंख से पानी आने लगा तो आंख से निकालने लगा। कान दर्द हो रहा तो कहीं के कान से निकालने लगा। बार बार लूज मोशन हो गया तो मोशन गुरुद्वार से निकालने लगा। कई बार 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 यूरिन पास होता है तो इधर से ही तो निकालेगा ना, या फिर पसीना आने लगता है तो स्किन से निकाले। परंतु अपन क्या करते हैं, उल्टी होते ही और वोमिट होने लगी, हम उस उल्टी को दबा दिए। आपने कोई भी ऐसी वोमिट को, जो अंदर जो जहर है वो निकाल रहा है शरीर, लेकिन अपन ने उसको रोक दिया। कप नाक से निकल रहा है, मुंह से निकल रहा है, झट अपन ने दवाई देकर के उसको सुखा दिया। आंख से पानी निकल रहा है, उसको अपन ने कोई भी सारा लेके उसको रोक दिया। इधर से निकला, लूज मोशन होने लगा, पेट साफ हो रहा है, अंदर का टॉक्सिन का जो डिपोजिशन हो गया, या जो अपच के कारण वो जो जहर बन गया पड़ा है अंदर, पाचन नहीं हुआ उसका, उसको निकालना चाह रहा है शरीर, लेकिन तुरंत कुछ ना कुछ अपन ने सारा लेकर के खा के उसको रोक दिया। ऐसे ही नहीं कर, हमें ऐसा नहीं करना। हमें हमारे शरीर को उसी समय जो बॉडी बाहर निकाल रही है टॉक्सिन्स को, रोकते ही टेम्परेचर तुरंत बढ़ जाएगा, बॉडी ऐसे हिलने लग जाएगी। अपने से जो काम नहीं होता है, जिस कार्य को अपने को करने की कैपेसिटी नहीं होती है, उस काम के लिए अपनी यदि जी जान लगाते हैं अपनी, हमारा वेट उठाने की कैपेसिटी है 5 kg, और हमें दे दिया जाएगा 50 kg उठाओ, वजन 50 kg, तो 50 kg उठाने के लिए ऐसे करते तो हिलने लग जाता है शरीर। वही होता है 100+ टेम्परेचर जब बढ़ता है, तो जब वो 2 3 4 5 पे जाते हैं ना, तो सिस्टम हिलने लग जाता है। ये प्रथम स्टेज है दोस्तों। इसके लिए सबसे बड़ा क्या है, प्राणायाम से अपन जो शुरू करेगा कि हमारा कोई सेल कमजोर हो ही नहीं, हमारी प्राण शक्ति का सर्कुलेशन, हमारे ब्लड का, हमारी प्राण शक्ति, ऑक्सीजन का हर सेल तक पहुंचना जरूरी है। भोजन यहां तक हमने खाया वो यहां का, इसके बाद वो साइकिलिंग के द्वारा उस भोजन का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है दूसरी शक्तियों में। भोजन खाया, भोजन किया, उसका पाचन होगा, है ना, उसका रस बनेगा, उसका ब्लड बनेगा, है ना। हमारी इलेक्ट्रोपैथी में तो दो ही मुख्य चीज है, रक्त, ब्लड, और रस, लिम्फ। हम ब्लड और लिम्फ पे ही काम करते हैं। बॉडी का ब्लड एंड लिम्फ दूषित हो गया, रोग पैदा हो गया। ब्लड एंड लिम्फ दूषित हो गया, गंदा हो गया, उसमें कुछ भी विजातीय तत्व है बिन गए, हम बीमार हो गए। और वो साफ हो गया, हम स्वस्थ हो गए। तो वो साफ करने का पहला फॉर्मूला, फर्स्ट फॉर्मूला बाई नेचर प्राणायाम है। ऑक्सीजन से बड़ा कोई भी साधन नहीं, प्राणों से बढ़कर के कुछ है नहीं। और प्राण को कैसे, प्राण
लॉन्ग ब्रीथ, लंबा श्वास। लॉन्ग ब्रीथ के साथ में फिर क्या चाहिए? साउंड एंड वाइब्रेशन। ध्वनि, वाइब्रेशन और साउंड को मिला दिया तो वो कोई भी सेल्स डीजनरेट है वो रीजनरेट हो जाएगा, दूषित है वो साफ हो जाएगा। क्योंकि जैसे छोटे से छोटे शहर में कहीं भी कोई भी एरिया में कुछ भी अपन, अरे कप को या गिलास को आप साफ करते हो तो उसमें पानी डाला और ऐसे थोड़ी लिखा, उसमें डालते भी हो, उसको हिलाते भी हो, उसको सफाई भी करते हो। पर किसी भी चीज को तो अपन ने प्राण डाला, प्राणायाम किया, लेकिन साउंड और वाइब्रेट किया ना। अपन साउंड करेंगे तो ऑटोमेटिक वाइब्रेशन होगा। अब बात आई वाइब्रेशन की। वाइब्रेशन कैसे हो? आप चेक करो, हनुमान मुखासन लगाओ, ये मुखासन है। अपने पूरा श्वास भरा, आप चेक करो कोई वाइब्रेशन हुआ? नो वाइब्रेशन। हाँ, लॉन्ग ब्रीथ किया, श्वास भरा गया, लेकिन वाइब्रेशन तो नहीं है। अब वाइब्रेशन कैसे हो? और वाइब्रेशन सिस्टोमेटिक होना चाहिए, वाइब्रेशन भी बाई मेथड होना चाहिए। ऐसा वाइब्रेशन जिससे हमें अंतरीय आनंद का अनुभव हो, ऐसा वाइब्रेशन, ऐसी वाइब्रेशन कि हमारे पूरी बॉडी को हील करे, और अच्छा वाइब्रेशन हो। वो वाइब्रेशन तब होगा दोस्तों कि हम लॉन्ग ब्रीथ, हनुमान मुखासन में लॉन्ग ब्रीथ करके ये हनुमान चालीसा की चौपाई का मुंह बंद हनुमान मुखासन में ही अंदर गुनगुनाएंगे, मुंह खोल करके नहीं, मुंह बंद में अंदर से गुनगुनाएंगे, ऑटोमेटिक वाइब्रेशन जनरेट हो जाएगा। ट्राई करो। आपको इतना सा बोलना है, छोड़ते समय श्वास को पूरा लंबा भरना है। ओके, श्वास को पूरा लंबा भरना है। किसमें? सबसे पहले तो हनुमान मुखासन लगाना, पूरा लंबा श्वास को भरना है। मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूं, कंफ्यूज। देखो, कंफ्यूजन जहां रहता है वह काम नहीं होता है। आपका कंफ्यूजन बिल्कुल सबसे पहले तो आपकी भ्रांति, आपका डाउट क्लियर होना चाहिए, आपका कंफ्यूजन क्लियर होना चाहिए। जब तक आप डाउट में रहोगे आप राइट वे को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाओगे। डाउट क्लियर कर रहा हूं मैं आपका, एकदम 100% डाउट क्लियर। क्या करना है? लंबा श्वास किसी, पहले क्या करना? फर्स्ट हनुमान मुखासन, हनुमान मुखासन लग करके लॉन्ग ब्रीथ बाई नोज, लंबा श्वास किसी भरा? नाक से भर लिया। श्वास भरने के बाद जब पूरे, अरे जब श्वास भरेगा ना फेफड़े फूलेंगे, फेफड़े फूलेंगे ना तो फेफड़ों का जो सिकुड़, फेफड़े सिकुड़ गए ना, ऑक्सीजन लेवल कम हो गया ना, तो फेफड़े खुलेंगे। श्वास भरा, फेफड़े खुले, लंग्स और ऑक्सीजन लेवल बढ़ा। थोड़ा होल्ड करो। अब एक नाम लेना सिर्फ, श्री हनुमते नमः है। श्वास खाली हो रहा है, ऐसे मैंने बोला ना, वो कैसे बोलना है? बंद के अंदर हनुमान मुखासन में ही बोलना है। कैसे? अब बोलो, श्वास को भरना है हनुमान मुखासन लगा करके,
और नाक से श्वास को खाली करना है। श्वास आप, यदि आपका ये सिस्टम ब्लॉक है, नाक से श्वास नहीं भर पा रहे हैं, तो श्वास आप मुंह से भर लो, लेकिन छोड़ने का प्रयास, खाली कर, आप भर नहीं सकते। मैं तो ये करो, फर्स्ट तो भरना भी नाक से, छोड़ना भी नाक से, लेकिन नाक से आपका ब्लॉकेज है ऑलरेडी, तो नाक से कैसे भरोगे? मुंह से ले लो, मुंह से ऐसे नहीं लेना, इसको थोड़ा स्ट्रेच करना है, इस एरिया को ऐसे, ऐसे इसको थोड़ा सा नीचे खींचो। क्या किया मैंने? सबसे फर्स्ट नोज से श्वास भरना है, नोज से ही खाली करना है, नाक से भरना, नाक से, लेकिन भाई जो कप दोष से पीड़ित है, वो ये काम नाक से नहीं कर पाता, तो मुख से कर लो। ऐसे करके मैंने पूरा श्वास को भरा, भर के हनुमान मुखासन लगा दिया। थोड़ा होल्ड करो, होल्ड करने से भी लंग्स में पावर बढ़ता है। अपन स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, आगे चलेंगे। आज अभी करना क्या है, फर्स्ट ये तो सीखो, राइट मेथड से नहीं करोगे लाभ नहीं होगा, कितनी मेहनत कर लेना, फिर कल बोलोगे मेरे तो क्या, मेरे फायदे नहीं हो, नुकसान नहीं होगा, लेकिन आपकी मेहनत का रिजल्ट नहीं मिलेगा, तो फिर उस करने का, टाइम वेस्ट करने का क्या मतलब है? हमारे पास तो टाइम डोज है, हम कोई दवाई दे रहे हैं क्या? हमारे पास तो यही मेडिसिन है। ये टाइम डोज को राइट मेथड, विधि विधान सही तरीके से करेंगे, लाभ तभी होगा, वरना नहीं हो। मैं बहुत क्लियर कर रहा हूं। भर लिया श्वास को, भर करके मेरे मुंह से क्या बोला, श्री हनुमते नमः। अरे ये जो इसका वर्ड्स का जो, आप कोई भी नाम बोल सकते हो, लेकिन ये हनुमान चालीसा ही क्यों बोला जा रहा है? इस हनुमान चालीसा को ही क्यों गुनगुनाए? इसके शब्दों में बहुत बड़ी शक्ति है, इसके शब्दों का रिधिम, इनके शब्दों का जो साउंड है ना, वो बहुत अच्छा वाइब्रेट करता है, इंटरनल सिस्टम को पावर बूस्ट करता है। मैंने श्वास को भर के हनुमान मुखासन लगा करके, फिर नाक के माध्यम से श्री हनुमते नमः अंदर गुंज करते हुए श्वास को नाक से छोड़ दिया। जब ये साइनस एरिया में सभी मिश्रित गैसें मिल करके जब जाती है अंदर, उसमें सबसे बड़ी, फर्स्ट, सबसे ज्यादा हमारे अंदर श्वास के द्वारा ली जाने वाली गैस कौन सी है? नाइट्रोजन। दूसरी ऑक्सीजन।
उसके बाद और गैसें, ये दो मुख्य गैस है। हमने जो श्वास भरा ना, उसमें कौन सी गैस गई, अंदर कौन सी गैस गई, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। दोस्तों, ये जो साइनस एरिया, इसमें ओटो सिस्टम बाय नेचर, जिसने हमारे इस शरीर को, इस इंस्ट्रूमेंट को बनाया, उनको पता है। लेकिन हमारी साइंस कहती है, हमारे साइंटिस्ट कहते हैं, मैं नहीं, मैं उनकी रिसर्च की हुई बात को आप तक पहुंचा रहा हूं, इतना सा ही काम करो। वर्ल्ड लेवल के बड़े से बड़े साइंटिस्टों ने इस पे बहुत रिसर्च किया है, बहुत शोध किया है कि ये क्या है प्राणायाम, लोग ब्रीथ से क्या होता है, कैसे हीलिंग होती है, और कैसे ये दुनिया इसके पीछे पड़ गई। ऐसे ही थोड़ी पड़ गए, पागल थोड़ी। दुनिया के शिक्षित और विकसित लोग आज सबसे ज्यादा नेचुरोपैथी पे काम कर रहे हैं। क्यों? उनको समझ आ गया, अरे ये तो सरप्राइजेबल रिजल्ट, अद्भुत परिणाम, जिसके बारे में हम सोच नहीं सकते, कल्पना नहीं कर सकते, ऐसे परिणाम आने लगे। तो दुनिया की सारी जो रिसर्च एजेंसी है, उन्होंने इस पे रिसर्च किया, क्लिनिकल ट्रायल किया, ट्रायल बेस पे ऑथेंटिक जो रिसर्च के द्वारा रिजल्ट्स आए, मैं आपको बता रहा हूं, आपको मिलेंगे पक्का। 1% कोई इसमें मिलावट नहीं है। क्या हुआ, मैं क्या बताना चाह रहा था, कौन सी गैस गई सबसे ज्यादा, कौन सी गैस गई फर्स्ट, जो इस वायुमंडल में सबसे ज्यादा है, वही ज्यादा जाएगी। तो सबसे ज्यादा कौन सी, नाइट्रोजन, दूसरा ऑक्सीजन। तो दोनों जब अंदर जाती है हमारे इस साइनस के एरिए से, तो यहां अंदर एक ओटो सिस्टम है कि लंबा लो ब्रीथ विथ वाइब्रेशन हुआ, तो वह अंदर एक क्रिया होती है जिसको अपन बोलते हैं रासायनिक क्रिया टाइप की। अंदर एक क्रिया होती है कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके जो ब्रीथिंग लॉन्ग ब्रीथ विथ साउंड विथ वाइब्रेशन, थोड़ी सी तीनों चीज क्या, लॉन्ग ब्रीथ, साउंड एंड वाइब्रेशन, ये तीनों चीज मिलते ही नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके नाइट्रिक ऑक्साइड बना देती। क्या बना देती, नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड वायरस किलर है, वायरस किलर, वायरस किलर। आप किसी भी डॉक्टर से, किसी भी मेडिकल का थोड़ा सा ज्ञान रखने वाले व्यक्ति से आप जानकारी ले सकते हैं। क्या बनता है, नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड आप मेडिकल शॉप पे, एलोपैथ का जो मेडिकल का जो दुकान है ना, उसमें जाके पूछोगे कि नाइट्रिक ऑक्साइड की टेबलेट दो, आपको तुरंत दे देगा। नाइट्रिक ऑक्साइड का इंजेक्शन दो, तो आपको तुरंत पूछेगा नाइट्रिक ऑक्साइड इंजेक्शन का क्या करें। क्योंकि नाइट्रिक ऑक्साइड के इंजेक्शन मेडिसिन किस काम में आती है पता है आपको, फर्स्ट में हार्ट ब्लॉक, कोई भी शरीर में ब्लॉकेज, ब्रेन ब्लॉक, तुरंत नाइट्रिक ऑक्साइड देना पड़ेगा। देते ही वह ब्लॉक खोल देता है, हमारे वायरस को मार देता है, अंदर जो वायरस फैली है उसको मारने का काम करता है, ब्लॉकेज खोलने का काम करता है। जो हमारी आर्टरीज एंड वेन्स, जो हमारे शरीर की जो रस नाड़ियां है, उनमें जो टाइटनेस आ गई, जो हार्डनेस आ गई, वो फ्लेक्सिबल कर देता है, लूज कर देता है एकदम। जो टाइट है ना, उनको लूज कर देगा। लूज कर देगा तो क्या होगा, स्पेस
बढ़ जाएगा। जो स्पेस कम हो गया, ट्रैफिक जाम होगी, उस रास्ते को खोलने का काम करता है। चौराहे पे कहीं भी रास्ते पे ट्रैफिक जाम होगी, तुरंत कोई भी ट्रैफिक कंट्रोलर आकर के उस ट्रैफिक को कंट्रोल करके खोल देता है, वो काम करता है। आपके शरीर में कोई भी ट्यूमर बन गई, उस ट्यूमर को पिघाल देता है। तो ये तो बाई नेचर ही हो गया है। मैं आपको खाने पीने में भी बताऊंगा कि अब ऐसा क्या खाना खाए जिससे हमारा शरीर स्वस्थ रहे, उससे नाइट्रिक ऑक्साइड मिले। लेकिन मात्र श्वास लेने से, हम ऐसे साधारण स्थिति में भी श्वास लेते हैं ना, तो भी मिलता है, लेकिन वो तो जीने जितना, इतना ही तो श्वास, जिनका ब्लॉकेज है वो तो बेचारा ऐसे श्वास ले नहीं पा रहा है, तो उसकी तो इम्यूनिटी डाउन होते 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 वो डाउन हो जाती है, कमजोर होता जाता है वो। कितना परसेंट ज्यादा होता है, साइंस का साइंटिस्ट के द्वारा रिसर्च कह रहा है कि अब साधारण श्वास लेते रहो तो एक साधारण क्रिया हुई, उसका 5%, 10%, 15%, 20%, 50%, 100% ज्यादा नहीं, मल्टीप्लाई 15, 15 गुना ज्यादा नाइट्रिक ऑक्साइड बन जाती है। कितनी? ये क्लिनिकल ट्रायल बेस्ड ऑथेंटिक रिसर्च ये बोल रहा है। लॉन्ग ब्रीथ, साउंड एंड वाइब्रेट किया, वाइब्रेशन हुआ, तो आपके 15 गुना, 15 × 15, क्या बात कर, 15 गुना, तो शरीर एकदम स्वस्थ हो जाता है, उसे सब खुल जाते हैं। कोई कि मैं आपको यस तो कप की बात कर रहे हैं, पर कप की ओनली अभी अपन कप पे लगे हुए, तो इसलिए रुकावट को हटाने के लिए क्या किया अपन ने, कल अपन 3 बार पूछ, आज चौथा नंबर का हनुमान चालीसा कैसे करना। हनुमान मुखासन, हमारे शरीर के 20 पॉइंट है। कितने पॉइंट? 20 पॉइंट्स। 20, ये कितने? 5, ये कितने? 5, इसके 5 और इसके भी 5, ये हमारे शरीर के 20 पॉइंट्स। हाथ की फिंगर्स, थंब सहित 10, लेग्स की, पांव के फिगर 10, तो 10 × 10 + 10, 20 पॉइंट्स हो गए ना, 20 पॉइंट्स हो गए। इन 20 पॉइंट्स को हमारे हनुमान चालीसा में चौपाई है 40। कितनी? 40 चौपाई। इसमें ये 2 है, एक्स्ट्रा है, लेकिन चौपाई 40 है। 40 मतलब एक चौपाई। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुँ लोक उजागर, ये एक चौपाई। फर्स्ट चौपाई क्या हुई? एक चौपाई हो गई। ऐसी 40 चौपाई है। पॉइंट कितने हैं? 20। चौपाई कितनी? 40। और वो 2 है, उसके अलावा एक्स्ट्रा, आप इतनी बात करें। क्या करना? एक पॉइंट को दबा करके 2 चौपाई का जाप करना। पॉइंट्स कहां से दबाए, कैसे दबाए? आप अपने हाथ को ऐसे देखो, ये हमारा हाथ दिख रहा है, आप अपने अंगुलियों पे देखो। साइनोसाइटिस को कंट्रोल एंड क्योर करने का, हमारे ब्रीदिंग सिस्टम को तुरंत स्टार्ट करने का
स्विच है, स्विच, बटन है, बटन। अपन कोई चीज बंद होती है तो उसका स्विच ऑन करते हैं ना, ये स्विच ऑन सिस्टम समझा रहा हूं मैं आपको, 20 पॉइंट्स का। हमारी अंगुली है, ओके, इस अंगुली के नाखून के नीचे उठा हुआ भाग है, ऊपर टॉप कौन सा लग रहा है आपको, टॉप, ये अंगुली है, इस अंगुली का ये टॉप बॉटम, ये देखो, ये आए, ये जो आपको भाग उठा हुआ दिख रहा है ना, इसको ऐसे पकड़ करके सिर भू चरण सरोज रज निज मनु मुकुर सुधारी, ये एक हो गई चौपाई। बरनऊ रघुवर विमल जसु जो दायकु फल चारी, ये दो चौपाई होगी। लेकिन मैंने तो आपको पूरा ऐसे बोला, बोला इसलिए आपको सुना देगी, लेकिन करना कैसे है दोस्तों, इस टॉप को ऐसे पकड़ लिया, पकड़ लिया, दबा लो, दबा लिया, हनुमान मुखासन लगा लिया, दो चौपाई बोल दी, इसको दबा करके, हनुमान मुखासन लगा करके, पूरा श्वास भर करके दब, इसको दबा करके रख सकते हो, लेकिन इसको दबा करके इसे स्टूबलेट करना है, ऐसे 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 इसको दबो, वो हनुमान मुखासन लगा करके श्वास को भर के नाक से छोड़ते हुए, एक हो गया। सेकंड, इसका देखो ये भाग उठा हुआ भाग, अब इस पॉइंट का ये उठा हुआ भाग, ये दिख रहा है ना, ये नाखून के नीचे के, ये लास्ट में ये उठा हुआ भाग है ना, इसको ऐसे दबाना है, ऐसे, थोड़ा सा ऐसे, टॉप बना हुआ है ना, देखो ये टॉप बना हुआ है ना, ये टॉप है ना, इस टॉप को ऐसे दबाओ, और इसको ऐसे, आपका हाथ आपको करना, आपके लिए करना, ऐसे लंबा श्वास भर के, दूसरे दो बजे, बुद्धिहीन तनु जान के शिवरो पवन कुमार, बल बुद्धि विदा देहु मोहे हरऊ कलेश विकार, ये दो एक ही दो चौपाई होगी। आपको मैंने बोल के सुनाया समझाने के लिए, लेकिन आपको कैसे करना, इस दूसरे पॉइंट पे आते ही दबाया, हनुमान मुखासन लगाया,
और चौपाई श्वास को भर के नाक से गुदगुदा के छोड़। ऐसे 1 2 3 4 5 पूरे 20 पॉइंट पे दो दो चौपाई के। साइनस तो यू साइनोसाइटिस तो यू भग जाएगा। अभी तो हनुमान चालीसा की क्रिया 4 पे ही पहुंचे, अभी तो 3 और बाकी है। चारों तरीके से मैं बता रहा हूं, अलग अलग, ये 4 टेबलेट होगी, ये मान लो ये 4 टेबलेट कैसे लेनी है समझा दिया ना मैंने। कल 5वीं पे काम करते हैं इसी ऊर्जा के साथ। जो इस अमृत बेला, महाअमृत बेला, महाब्रह्म में जो मां प्रकृति की गोद में खेलता है वो सोते ही स्वस्थ हो जाता है। चिंता क्यों करती है? चिंतन की जरूरत है, चिंता की जरूरत नहीं है। चिंतन प्रभु का, आनंद का प्राप्त कर। तो आवे भवन सुखी, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। ओम श्री परमात्मने नमः है। श्री परमात्मने नमः है। आप सब स्वस्थ रहे, मस्त रहे, आप सबकी जय हो। बहुत बहुत धन्यवाद।